हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप लोग देख रहे हैं आशीष टेक्निकल। आज हमारे पास एक ख़राब ट्राइपॉड है दोस्तों, जो कि अपने तीनों पैरों की मदद से खड़ा नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ये यहाँ बीच में से ये टूट गया है दोस्तों। इसीलिए ये अब खड़ा नहीं हो पा रहा है। इसे हमें रिपेयर करने के लिए पहले चाहिए एक पतली सी वायर। उसके बाद हम इस वायर को इस तीनों पैरों में जोड़ देंगे दोस्तों। जोड़ने के लिए ये जो तीनों पैर एक साथ जो लग होता है दोस्तों, इसका लग सिस्टम जो होता है उसमें छोटे छोटे होल होते हैं दोस्तों। तो इस वायर को हम पहले इस छोटे छोटे होल में से डालकर इस वायर के दोनों सिरों को एक साथ हम जोड़ देंगे दोस्तों। उसके बाद ये ट्राइपॉड खड़ा हो पाएगा।